अगर तुम्हारे पास में फ्रिज नहीं है, तुम्हारी सब्जियाँ जल्दी खराब हो जाती हैं, तो ध्यान से सुनो। देखो, थोड़ी स्मार्ट स्टोरेज से वेजिटेबल सरप्राइजिंगली काफ़ी टाइम फ्रेश रह सकती हैं। पहले इस प्याज़ और आलू को साथ में मत रखना, अगर दोनों को साथ में रखोगे तो जल्दी खराब हो जाएँगे। दूसरा, धनिया को डायरेक्टली प्लास्टिक में मत छोड़ दो, थोड़ा वॉश करके टिश्यू में रैप करके और किसी कंटेनर या बैग में रखना। उसके बाद में टमाटर को सनलाइट से दूर रखना, वरना 2 दिन में सॉफ्ट हो जाते हैं। उसके बाद में ग्रीन वेजीज़ को कंप्लीटली बंद मत करो, थोड़ी एयर फ्लो होनी चाहिए वरना स्मेल आने लगती है। और लास्टली गार्लिक, प्याज़ या आलू जैसी चीज़ों को बास्केट्स में रखो, प्लास्टिक बैग में वो स्वेट करने लगती है।